वेलकम टू स्टडी जेके एजुकेशन। तो दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी में देखिए 17 सितंबर को जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं आपके ऑल शिफ्ट में, आपके करंट अफेयर्स और जीए के जितने क्वेश्चन हैं सब इसमें लेकर आया हूं। जितने हमको मिल पाए हैं क्वेश्चन, ठीक है, तो सारे क्वेश्चन मैं लेके आया हूं। तो आप देखिए दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। देखिए, मैं बता दूं आपको कि जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए, आप पहला जो आपका सवाल इसमें है, जो पहला सवाल दिया हुआ इसमें दिया हुआ है कि बिहार के राज्यपाल देखिए लालजी टंडन हैं। ये क्वेश्चन आपके आया था, ये फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। सारे शिफ्ट का इसमें मतलब मिलाया गया है क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, देखिए दूसरा देख लेते हैं। खेल मंत्री, भारत के खेल मंत्री कौन हैं? आपके राज्यवर्धन सिंह राठौर, ठीक है। और देखिए यूफा जो प्लेयर ऑफ द ईयर जो दिया गया है अवार्ड, वो लूका मैड्रिक को दिया गया है। ये क्वेश्चन आए थे आपके लोगों ग्रुप डी में। और देखिए यहाँ पे चौथा जो प्रश्न आया हुआ है वो है, फादर ऑफ इकोनॉमिक किसको कहते हैं? एडम स्मिथ को कहते हैं फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। और देखिए मिस वर्ल्ड जो आया है, देखिए यहाँ पे मानुषी चिल्लर बनी है मिस वर्ल्ड 2017 का है। और देखिए आपको देख लेते हैं क्वेश्चन। देखिए जो 6 आया हुआ है वो है, महिला फीफा विश्व कप 2019 कहाँ पे होगा? फ्रांस में होगा। और देखिए 7वां क्वेश्चन जो आया हुआ है, जम्मू कश्मीर के प्रथम महिला जज कौन बनी है? ये बनी है गीता मित्तल, ठीक है। और 8वां देख लेते हैं, नेशनल वोटर्स दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। जो जो क्वेश्चन आया है मैं इसमें इसको नोट किया हूँ, और ये आप देख लीजिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा आपके आगे जितने भी रेलवे के एग्ज़ाम है ग्रुप डी के, सब में हो सकता है इसको दोहराया जाएगा इस क्वेश्चन को। देखिए 8वां जो क्वेश्चन आया है, नेशनल वोटर्स दिवस 25 जनवरी को और ऑस्कर अवार्ड किस देश में दिया जाता है? तो ये आपको यूएसए में दिया जाता है, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में दिया जाता है। मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है आपको। 11वां देख लीजिए जो आया हुआ है, 100वीं स्मार्ट सिटी कौन सी चुनी गई है? ठीक है, इंडिया में जो 100वीं स्मार्ट सिटी चुनी गई है वो आपको शिलोंग को चुना गया है। और देख लीजिए यहाँ पे जो 12 क्वेश्चन आया है, ये सबसे स्वच्छ रेलवे स्टेशन किसको चुना गया? सबसे स्वच्छ रेलवे स्टेशन देखिए जोधपुर को चुना गया है, ये राजस्थान में है। ये करंट अफेयर से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। और देखिए यहाँ पे भोपाल गैस त्रासदी जो हुआ है उसमें से जो गैस का रिसाव हुआ है वो कौन सा गैस है? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड है। और देखिए यहाँ पे 14 जो आया हुआ क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं। जो दिया हुआ है ये कि इंडिया में रहने के लिए बेस्ट सिटी कौन सी है? तो महाराष्ट्र में है ये पुणे शहर है जो इंडिया में रहने के दृष्टि से बेस्ट है। और विश्व में एक ये भी क्वेश्चन आया है कि विश्व में रहने के लिए सबसे बेस्ट शहर कौन सा है? ठीक है, यहाँ पे देखिए वियना दिया हुआ है, वियना शहर आपका सबसे बेस्ट शहर है रहने के लिए। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाते हैं आगे के एग्ज़ाम के लिए दोस्तों, ठीक है। और देख लीजिए यहाँ पर नीदरलैंड की राजधानी पूछी गई है, तो एम्स्टर्डम है नीदरलैंड की राजधानी। और यहाँ पे देख लीजिए, फोर्ब्स के अनुसार भारत के अमीर व्यक्ति किसको चुना गया है? फोर्ब्स के अनुसार भारत के जो अमीर व्यक्ति हैं वो मुकेश अंबानी को चुना गया है, ठीक है। तो ये है 17 क्वेश्चन। अभी और सारे क्वेश्चन हैं, उसको भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो 18 क्वेश्चन है, जो आया हुआ क्वेश्चन है, ये सारे जो मैं बता रहा हूँ सारे आए हुए क्वेश्चन हैं आज ही के एग्ज़ाम में। तो देखिए दोस्तों, ये
देखिए बोला जा रहा है कि वुमेन्स एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा ये जो वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? ये नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया था वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप। ठीक है, भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? किस शहर को? अहमदाबाद को बोला जाता है भारत का मैनचेस्टर। ठीक है, और हिमायत प्रोग्राम, एक हिमायत प्रोग्राम चलाया गया है, वो किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? ये क्वेश्चन आया है। तो हिमायत देखिए जम्मू कश्मीर द्वारा शुरू किया गया था। जो पद्मावत फिल्म में आई थी उसमें अलाउद्दीन खिलजी का किरदार किस अभिनेता ने निभाया था? इसमें होगा आपका रणवीर सिंह। ठीक है, रणवीर सिंह ने अपना ये किरदार निभाया था अलाउद्दीन खिलजी का। और देखिए 22 जो आया हुआ क्वेश्चन इसमें है, इसमें दिया हुआ है कि अगला एशियन गेम जो होगा वो कहाँ पे होगा? अगला जो एशियन गेम होगा वो कहाँ पे होगा? तो ये होगा आपका चीन में। अभी जो हुआ है एशियन गेम वो कहाँ पर हुआ है? आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अभी जो हुआ है आपका ये 2018 में, अब 4 साल बाद आपको कहाँ पे होगा? ये चीन में होगा। ठीक है, अब देख लीजिए यहाँ पे 23वां जो आया हुआ क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक में भारत का स्थान। तो भारत का स्थान छठा भी हुआ है, ये फ्रांस को पछाड़ चुका है इंडिया, तो छठा स्थान प्राप्त किया है। और देखिए यहाँ पे 24 जो आया हुआ क्वेश्चन है, सबसे हल्की गैस जो है आपकी हीलियम है। और 25 देखिए न्यूटन के गति के तीसरा नियम से एक क्वेश्चन आया है। चलिए आगे देख लेते हैं। जितने क्वेश्चन आए हुए हैं वो सारे मैं बता रहा हूँ आपको। और देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? CO होता है कार्बन मोनोऑक्साइड। रक्त का pH मान कितने होते हैं? 7.4 होता है। और मस्तिष्क किस कोशिका से बना होता है? न्यूरॉन से बना होता है। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों आगे और भी सारे क्वेश्चन हैं उसको भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो आया हुआ क्वेश्चन, देखिए मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा होता है। और ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है? वो वोल्टेज को कम करता ज़्यादा करता है और कम करता है, ये वो ट्रांसफार्मर का कार्य होता है। ये भी क्वेश्चन एक आया हुआ है। अम्ल का राजा कौन होता है? H2SO4 को अम्ल का राजा बोलते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा एसिडिक होता है। ठीक है, इसलिए अम्ल का राजा इसको बोलते हैं। देखिए भारी जल का फॉर्मूला क्या होता है? जो भारी जल होता है उसका फॉर्मूला होता है D2O। रक्त समूह की खोज किसने की थी? ये कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था रक्त समूह का खोज। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन आपके आए हुए हैं आज के एग्जाम में। चलिए देख लेते हैं। देखिए 34 जो क्वेश्चन है इसमें 2017 के नोबेल प्राइज लिटरेचर मतलब साहित्य किसको दिया गया था? 2017 के नोबेल प्राइज जो लिटरेचर में दिया गया था साहित्य में, वो किसको दिया गया था? वो देखिए काजुओ इशिगुरो को दिया गया था। ठीक है, और पीस का देखिए, पीस का आ सकता है आपको, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है। ये आपको देखिए पीस का जो ये आइकन एक संस्था है उसको दिया गया था। चलिए आगे देखते हैं। नेशनल फिल्म अवार्ड 2018 फीचर फिल्म का पुरस्कार किसको दिया गया है? आपको देखिए जो दिया गया है वो पुरस्कार वो आपको विलेज रॉक स्टार को दिया गया है। मैन बुकर पुरस्कार ये ओल्गा है, ओल्गा को दिया गया था मैन बुकर पुरस्कार। ठीक है, और आगे देख लेते हैं। जापान के पीएम कौन है? वहाँ शिंजो अबे हैं। ठीक है, जापान के जो पीएम हैं वो शिंजो अबे हैं। और सबसे भारी ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं दोस्तों। चलिए देख लेते हैं आगे। मई 2018 वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है किसको? देखिए निकोलस मादुरो को चुना गया है। वहाँ के वेनेजुएला के राष्ट्रपति के रूप में निकोलस को चुना गया है। और एप्पल के CEO कौन है? टिम कुक हैं। ठीक है, उनको चुना गया है अभी
नहीं, जो ये पहले से ही हैं, टिम कुक जो हैं। और देखिए पाक के पीएम कौन है, पाकिस्तान के पीएम इमरान खान को अभी चुना गया है। और देखिए उड़ीसा के सीएम कौन है, चीफ मिनिस्टर वहाँ के नवीन पटनायक हैं। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं आज के 2017 के, आज 17 सितंबर को, यानी कि आज ही के डेट ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। जो जितने क्वेश्चन आए हुए सब मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए जो 44 क्वेश्चन है इसमें, देखिए विश्व कंप्यूटर दिवस कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर को मनाया जाता है विश्व कंप्यूटर दिवस। और ग्रैमी पुरस्कार किसको दिया गया है? अवार्ड, ग्रैमी अवार्ड ब्रूनो मार्स को दिया गया था, ग्रैमी अवार्ड, ठीक है। और विशाखापट्टनम किस राज्य में स्थित है या किस राज्य में है? ये आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम है। तो दोस्तों ये जो जितने क्वेश्चन मैंने जुटाए हैं वो सारे जो आज के शिफ्ट में पूछे गए हैं, फर्स्ट सेकंड सारे शिफ्ट में जितने भी आए हुए क्वेश्चन वो मैं सारा आपको इसमें आपको बता चुका हूँ। और कल का जो शिफ्ट होगा यानी कि 18 सितंबर का, उसका भी मैं क्वेश्चन लेके आपको शाम को आऊँगा, या जब भी मुझे मिल जाएगा सारा क्वेश्चन तो आपको मैं बता दूंगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, और शेयर भी करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।